तो हेलो दोस्तों, पुलिस चैनल में स्वागत है। तो देख सकते हैं आज हमारे पास एक गाड़ी का टायर आया है। देख सकते हैं गाड़ी में लगा सकते हैं। तो इसका फॉल्ट ये है कि ये ऑन हो रहा है लेकिन ये स्पीकर नहीं बजा रहा है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं खोल के तो ऐसा क्यों होता है। तो चलिए हमें चैनल में चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। दूसरे फैंस इसका अंदर कुछ अच्छा है। यहाँ मदरबोर्ड है और इसमें 2 आइस लगा हुआ है। इसमें तो 44 आइस लगा था। ठीक है, तो हम पहले वोल्टेज टेस्ट करेंगे और इनपुट देखेंगे कि ऑडियो आ रहा है कि नहीं। ठीक है, तो चलिए चेक करके देखते हैं। देख सकते हैं तो इसका 11 नंबर का पिन ये है, तो ये पॉजिटिव वोल्टेज है। डीसी 12 वोल्ट दिखा रहा है और ये 2 नंबर और 6 नंबर का पिन ये इनपुट का है। ठीक है, इस तरह से 1 से शुरू होता है 14 नंबर। ठीक है, देख सकते हैं। तो इस पर अब इनपुट पे टच करके देखना है। ठीक है, ऑडियो आता है कि नहीं स्पीकर लगा कर। ठीक है, ऐसे करके टच करके देखना है। तो आर्थिंग पे डाउन पे लगना चाहिए। ठीक है, तो ऐसे करके दोनों सुनर पे लगा और नहीं हो रहा है तो आई से ख़राब है। ठीक है, तो देख सकते हैं हमारे पास में आई से इस तरह से लगा था थोड़ा साइज। ठीक है, चलिए आइस चेंज कर लेते हैं। ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पर जो मीटर का माइनस का हिर्सी वाला लगा लिया है। तो ये कैपेसिटर का माइनस पे रहता है। ठीक है, ग्राउंड है एक। ठीक है, तो यहाँ पर यह भी लगा कर सकते हैं। ठीक है, माइनस इस तरह से ऐसे रहता है। ठीक है, ये हीट सिंग इसके ऊपर ऐसा रहता है। ठीक है, पीछे से स्क्रू लगा हुआ था। ठीक है, इसके बोर्ड से पीछे तो इसका लगा कर यहाँ पे इस तरह से देख के लगाना। ठीक है, लगाना। ठीक है, इसको लगाना पीछे ये हीट सिंग पेस्ट लगाना। ठीक है, ये लगाना जरूरी है। एक लगा लिया है। ठीक है, तो ऐसे आप लगाएंगे। ठीक है, लगाने टाइम जैसे शॉर्ट ना हो जाए तो इसे स्टीव जैसे है तो ऐसे मोड़ देगा। ऐसे मोड़ा है। चलिए सब लगा कर टेस्ट करते हैं। पेन देख सकते हैं हो गया है। जैसे फैंस तो हो गया। देख सकते हैं अब स्पीकर का वायर यहाँ से निकल के फिटिंग करेंगे। आज ले इसके बाद नेक्स्ट में।